अरे दोस्तों, आज जंगल में बहुत ही धूम थी। क्यों? क्योंकि आज हमारे शेर राजा की बेटी की शादी थी। सारा जंगल सजा हुआ था, जैसे कोई मेला लगा हो। रंग बिरंगी लाइटें, सुंदर सुंदर फूल, सब कुछ बहुत ही प्यारा लग रहा था। पेड़ों पर बंदर उछल कूद कर रहे थे, जैसे कोई खेल खेल रहे हो। हिरण भी मस्ती में नाच रहे थे और तोते, वो तो जैसे अपनी मीठी आवाज में गाने गाकर सबको मंत्रमुग्ध कर रहे थे। चारों तरफ खुशी ही खुशी फैली हुई थी। सारे जानवर बहुत एक्साइटेड थे, नए नए कपड़े पहने, और उनके चेहरे पर तो खुशी साफ दिखाई दे रही थी, मानो आज जंगल में कोई त्योहार हो। सब मिलकर नाच रहे थे, गा रहे थे और खूब मजे कर रहे थे। शेर राजा की बेटी बहुत ही सुंदर थी। उसका नाम था रानी। रानी बहुत ही दयालु और समझदार थी। सारे जानवर उसे बहुत प्यार करते थे। रानी के लिए दूल्हे की तलाश बहुत दिनों से चल रही थी। आखिरकार एक बहुत ही बहादुर और शक्तिशाली बाघ को दूल्हा चुना गया। बाघ का नाम था शेरू। शेरू बहुत ही सुंदर और बलवान था। रानी और शेरू की जोड़ी बहुत ही झंझती थी। शादी की तैयारी जोरों शोरों से चल रही थी। हम हाथी पानी लाने का काम कर रहे थे और हम बंदर फूल तोड़ रहे थे। हम उल्लू मेहमानों को निमंत्रण दे रहे थे। गाय बहुत ही स्वादिष्ट खाना बना रही थी। सारे जानवर अपनी अपनी जिम्मेदारियां बखूबी निभा रहे थे। कोई भी पीछे नहीं हट रहा था। सब चाहते थे कि शादी बहुत ही धूमधाम से हो। इस शादी को सारा जंगल हमेशा याद रखे। ये किस हद थी ही। देखते ही देखते शाम होने लगी और फिर आ गए दूल्हा राजा शेरू अपनी बारात के साथ। शेरू को देखकर सारा जंगल खुशी से झूम उठा। शेरू बहुत ही सुंदर लग रहा था। उसने लाल रंग की शेरवानी पहनी थी। उसके गले में फूलों की माला थी। शेरू हाथी पर सवार होकर आया था। हाथी को भी बहुत सजाया गया था। और फिर शुरू हुआ शादी का जश्न। सारे जानवर नाचे, गाए और खूब मजे किए। मैंने शेर राजा ने सबको आशीर्वाद दिया। रानी और शेरू बहुत खुश थे। उन्होंने सबका आभार व्यक्त किया। यह शादी सचमुच अनफॉरगेटेबल थी। सारा जंगल इस शादी को हमेशा याद रखेगा। यह रात जंगल के लिए किसी त्योहार से कम नहीं थी।